अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल खानेवाल मोटर्स। आज आप दोस्तों के लिए लेकर आए हैं फिएट 640। पुराना मॉडल है। मॉडल, लोकेशन, प्राइस, मालिक का रब्ता नंबर इंशाल्लाह इस वीडियो में दिया जाएगा। अगर आप भी किसान दोस्त हैं तो आप भी अपने ट्रैक्टर इसी तरह हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपके साथ पूरा ताउन किया जाएगा। अगर आप भी वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे साथ रब्ता करें। ये है जी फिएट 640 2009 मॉडल है। मुकम्मल मालूमात देंगे, मालिक का रब्ता नंबर इंशाल्लाह वीडियो के एंड पे ज़रूर मिल जाएगा। ये किसी ज़िम्मेदार के पास नहीं है, कमीशन एजेंट लगा लें या शोरूम वाला लगा लें, उसके पास ही ये मौजूद है। उसका नंबर एंड पे आपको ज़रूर मिल जाएगा इंशाल्लाह, और बाकी लोकेशन वगैरह भी आपको मैं समझा दूँगा। ये है जी फिएट 640 2009 मॉडल है। टोटल जेन्युइन है। मालिक का जो कहना होता है वही वीडियो में बताते हैं। मालिक का ये कहना है कि ये टोटल जेन्युइन है। जो अच्छी कंडीशन में, साफ़ कंडीशन में, इसकी कंडीशन वगैरह आप दोस्त देख सकते हैं। बाकी जो है मालिक का रब्ता नंबर आपको एंड में मिल जाएगा। लोकेशन वगैरह आपको समझा दूंगा और किस जगह पे ये ट्रैक्टर खड़ा है इसकी मुकम्मल मालूमात इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में दी जाएगी। ये देख सकते हैं जी, अच्छी कंडीशन में है, साफ़ कंडीशन में। मालिक का ये कहना है कि टोटल जेन्युइन अच्छी कंडीशन में ये ट्रैक्टर है। और जो पहले टायरों में खड़ा है, अभी तक इसके जो है पहले टायरों में ये ट्रैक्टर खड़ा है। आपको टायरों की कंडीशन भी दिखाएंगे और अच्छी कंडीशन में, साफ़ कंडीशन में पहले टायरों में। मालिक के कहने के ऊपर ये है कि मालिक ने कहा है कि पहले टायरों में ये ट्रैक्टर खड़ा है। आप दोस्त देख सकते हैं जी, जो डैशबोर्ड की कंडीशन है, बाकी जो पेटी का कलर और शो का कलर है जेन्युइन कलर है, आप दोस्तों के सामने है। मेरे ख्याल में तो लगता है कि शो वगैरह उतार के नहीं रखी गई थी, इसी तरह ऊपर मौजूद थी। जिस तरह आप दोस्त देख सकते हैं, जो कंडीशन है वो आप दोस्तों के सामने है। फ्रंट लुक देख सकते हैं जी, आप दोस्तों के सामने है। फ्रंट लुक में काफ़ी अच्छी कंडीशन में आपको फ्रंट टायर मिलने वाले हैं। उसके बाद अगर हम बात करें रिमों की कंडीशन की, तो रिम की कंडीशन भी आप देख सकते हैं अच्छी कंडीशन में। बैक टायर की बात करें तो बैक टायर दोनों आप दोस्त देख सकते हैं जेन्युइन टायर हैं। जो साथ में आए थे वही टायर हैं, अभी तक अच्छी कंडीशन में है, साफ़ कंडीशन में है। बाकी जो भी चीज़ लेनी होती है वो आपने खुद जाकर चेक करनी होती है और फिर उसके बाद उसका जो है सौदा वगैरह करना होता है। ये नहीं है कि हमारे कहने के ऊपर आप दोस्त खुद भी जाकर अच्छे तरीके से चीज़ को चेक कर लिया करें। ये देख सकते हैं जी, ट्यूब आप दोस्तों के सामने है। राइट साइड की कंडीशन आप दोस्त देख सकते हैं। रिम की कंडीशन अंदर से भी आप दोस्त देख लें जी, आप दोस्तों के सामने है। लेफ़्ट साइड से भी आप दोस्त देख सकते हैं जी, इसकी कंडीशन आप दोस्तों के सामने है। अच्छी कंडीशन में, साफ़ कंडीशन में ये आपको ट्रैक्टर मिलने वाला। टोटल जेन्युइन है, मालिक का कहना है। और मुल्तान की लोकेशन है, मुल्तान बहावलपुर रोड, अड्डा 5 फैज़ ये लोकेशन है। अड्डा 5 फैज़ पे ये ट्रैक्टर मौजूद है। अगर कोई भी भाई लेना चाहता हो तो मालिक का रब्ता नंबर आपको दे दिया गया है स्क्रीन पर, उस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। 9,70,000 रुपये डिमांड है। इसमें इंशाल्लाह कमी पेशी ज़रूर हो जाएगी। इंशाल्लाह आपके साथ पूरा ताउन किया जाएगा। जो लोकेशन मुझे बताई गई है वही मैं बता रहा हूँ आप दोस्तों को। अड्डा 5 फैज़ है, बहावलपुर रोड पे ये ट्रैक्टर मौजूद है। अगर कोई भी भाई लेना चाहता हो तो ले सकता है। आप दोस्तों के सामने है। लेफ़्ट साइड की कंडीशन आप दोस्तों के सामने है, अच्छी कंडीशन में है। फ्रंट टायर की बात करो तो वो भी अच्छी कंडीशन में, साफ़ कंडीशन में देख सकते हैं जी। इसकी कंडीशन आप दोस्तों के सामने है, काफ़ी अच्छी है, काफ़ी साफ़ कंडीशन में। क्योंकि जेन्युइन ट्रैक्टर बहुत ही कम मिलते हैं जेन्युइन कंडीशन में। तो मालिक का ये कहना है कि जेन्युइन कंडीशन है, अच्छी कंडीशन में, साफ़ कंडीशन में, पहले टायरों में। आप दोस्त देख सकते हैं जी। बाकी जो भी मालिक ने मालूमात दी होती है उसी के ऊपर हम वीडियो बनाते हैं। ये नहीं है कि अपनी तरफ से कुछ भी नहीं ऐड करते। जो मालिक ने मालूमात दी होती है, हमारा मकसद यही होता है कि किसान का फ़ायदा हो, और किसी का फ़ायदा करना ये एक सदका जारिया है, इसलिए हम ये वीडियो बनाते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, दुआओं में ज़रूर याद रखें।